जितनी भी हम गाड़ियाँ बढ़ा सकते हैं उतनी बढ़ाएं, जितने भी जनरल अनरिजर्व कंपार्टमेंट बढ़ा सकें वो बढ़ाएं। तो हम लोग अभी तो जो गाड़ियाँ चल रही हैं उसमें जितने कोचेज़ ऐड कर सकते हैं वो ऐड कर रहे हैं अनरिजर्व, और कुछ जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ पे कुछ बदलाव करके भी जनरल कोचेज़ बढ़ा रहे हैं, जिससे कि गाड़ी में जनरल लोगों को चलने की सुविधा हो जाए। उसके अलावा एक्स्ट्रा ट्रेन जितनी चला सकते हैं, जहाँ के लिए ज़्यादा डिमांड है वो कर रहे हैं।